अगर आप बेस्ट इलेक्ट्रिक केटल्स अंडर 1000 रुपीज ढूंढ रहे हो तो यह टॉप 3 पिक्स आपके लिए परफेक्ट है। नंबर 3 मिल्टन गो इलेक्ट्रो 1.2 लीटर कैपेसिटी, ऑटो कट ऑफ, कूल टच हैंडल, परफेक्ट फॉर हॉस्टल या ऑफिस यूज 649 रुपीज में मिलता है। नंबर 2 इंस्टा कपर 3 in 1 मल्टी कुक केटल, चाय, कॉफी, अंडा या बॉईल करने वाली सब्जी सब कुछ बन जाता है। एडजस्टेबल टेम्प, रिमूवेबल ट्रेज -1498 रुपीज में फुल पैसा वसूल। नंबर 1 हैवेल्स एक्वा प्लस, प्रीमियम डबल वॉल बॉडी, क्विक बॉयल, कूल टच और मिलती है 2 ईयर की वारंटी। 1499 रुपए में बेस्ट क्वालिटी और सेफ्टी कॉम्बो।